नामुद्दुनसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है वो हिचकी के हवाले से, चूँकि हम मुख्तलिफ़ हवाले से वीडियो तैयार करते हैं, कोशिश होती है कि कुछ वीडियोज़ हम तैयार करें जैसे फल हैं उसके हवाले से, फिर कुछ वीडियोज़ तैयार हों जैसे मसाला जात है उनके हवाले से, फिर कुछ वीडियोज़ हैं सब्ज़ियों के हवाले से, फिर गोश्त के हवाले से। कोशिश है कि तमाम चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता हम दायरे में लेके आएँ और उसके ऊपर बात करें, ताकि हमारे दोस्तों को अगर मालूमात नहीं है तो उनकी मालूमात में इजाफ़ा हो और वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा कर सकें। क्योंकि इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया, अगर ये सेहत की हालत में है तो ये एक परफेक्ट लाइफ गुजार सकता है, बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सकता है। लेकिन सोचें अगर हमारी सिर्फ उंगली के अंदर दर्द हो जाए, या हमारे कोई कांटा चुभ जाए, या हमें कोई ठोकर लग जाए, या हमारा मांस फट जाए, या हमारे किसी जगह पे हमारे किसी दांत में दर्द हो, तो हम कितने बेचैन हो जाते हैं और हमें किसी भी चीज़ का एहसास अच्छा नहीं होता। इसी तरह आज हम जो बात करने लगे हैं वो हिचकी पे बात करने लगे हैं। हिचकी का आना नॉर्मल रूटीन में एक बात समझी जाती है। अगर आप अक्सर देखते हैं तो छोटे बच्चे होते हैं उनको हिचकी लग जाती है। अब हिचकी लगने की जो वजह होती है, जो हमारा गला होता है, हमारे गले के अंदर जो मस्कुलर टिश्यू होता है, ये इसके दबाव का नतीजा होता है। क्योंकि जब खुश्की हद से ज़्यादा बढ़ जाती है तो खुश्की बढ़ने की वजह से जो गले के अंदर जो मस्कुलर टिश्यू होता है इसमें दबाव और इसमें सुकेड़ पैदा होना शुरू हो जाता है। उस सुकेड़ के पैदा होने का नतीजा हिचकी की सूरत में सामने आता है। और अगर माशरे में देखते हैं तो माशरे में बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनको हिचकी की वजह समझ में नहीं आती, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनको हिचकी लगती है लेकिन हिचकी लगने के बाद कई कई दिन तक वो बेचारे मुसीबत में फंसे रहते हैं और इसके लिए मुख्तलिफ़ टोटके इस्तेमाल किए जाते हैं। जबकि हकीकत ये है कि इसके ऊपर टोटके को इस्तेमाल करने की बजाय अगर इसकी आप बुनियाद को समझने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए नहायत आसानी होगी कि अगर आपका मस्कुलर सिस्टम शदीद दबाव में रहेगा तो दबाव में रहने की वजह से जो गले के अंदर मस्कुलर टिश्यूज़ में सुकेड़ पैदा होगा, सुकेड़ पैदा होने की वजह से आपको हिचकी का सामना करना पड़ेगा। अब आप ये देखें कि हिचकी पैदा होने की कोई वजह नहीं होती, इसकी सिर्फ़ एक ही बुनियाद बनती है और वो है उसका सुकेड़। जो हमारे गले के अंदर मस्कुलर टिश्यू होता है उसका सुकेड़ है, और उसके सुकेड़ के पैदा होने की सिर्फ एक ही बुनियादी वजह होती है कि जब आप अपने खून में तुरशी को इस हद तक बढ़ा लें और खुश्की को इस हद तक बढ़ा लें और स्टॉक कर लें कि वो आपके जिस्म में हरारत को कम कर दे, तो फिर इस किस्म की कंडीशन का आपको सामना करना पड़ता है। लेकिन ऐसी हालत में देखें, अगर हम इसको ठीक करना चाहते हैं, इस पोजीशन को, इस हालत को चेंज करना चाहते हैं, तो हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं? जिसकी बुनियादी वजह तो मैंने आपको बता दी कि खुश्की का बढ़ना है, और जो चीज़ें ऐसी हालत में इस्तेमाल ममनू होगा वो चीज़ें रूटीन में हम इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे किसी भी शख्स को अगर हिचकी लगती है तो हिचकी लगने से पहले उसने किसी भी ऐसी चीज़ का इस्तेमाल किया होगा जो खट्टी होगी, तुरश होगी, या काबिज़ होगी, कब्ज़ करने वाली होगी, या कड़वी होगी। लेकिन ऐसी जो जितनी भी चीज़ें जिसमें मछली भी आ जाती है, जिसमें कट्टे का गोश्त भी आ जाता है, जिसमें चावल आलू गोभी भी आ जाते हैं, जिसमें दही भी आ जाती है, जिसमें माश की दाल भी आ जाती है, जिसमें लहसुन वगैरह भी आ जाते हैं, जिसमें टमाटर भी आ जाता है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। लेमन है, जामुन है, फालसा है, ये तमाम चीज़ें, ये सब की सब अपनी कैफियत में एसिडिटी रखती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मकसद के लिए पैदा फरमाई कि जिस इंसान के जिस्म के अंदर तेज़ाबियत की कमी हो जाए, तुरशी की कमी हो जाए, खटास की कमी हो जाए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी सारी चीज़ें इसलिए पैदा की कि आप इससे बरवक़्त फ़ायदा उठा सको और उससे वो खटास हासिल कर सको, ताकि आपका निज़ाम दुरुस्त काम करना शुरू कर दे। क्योंकि जिस जिस्म में रतूबात ज़्यादा हो जाती हैं तो रतूबात ज़्यादा होने की वजह से इंसान का निज़ाम ठीक नहीं रहता, और अगर वो खुराक खाता है तो वो हज़म होकर जिस्म का हिस्सा नहीं बनती। लेकिन ऐसी हालत में कभी भी कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल नहीं होते, क्योंकि हिचकी तब पैदा होती है कि जब आपके आंतों में सोजिश होनी शुरू हो जाए, या आपको कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल रहना शुरू हो जाएं, या आपको गैस्ट्रिक जैसे मसाइल रहना शुरू हो जाएं, या आपके मुंह का टेस्ट चेंज हो जाए। ऐसी तमाम हालतें हैं जो इसकी बुनियाद बनती हैं हिचकी की। लेकिन हिचकी को जब हम कंट्रोल करने के हवाले से बात करते हैं तो हमारे सामने सबसे अहम चीज़ जो नज़र आती है मार्केट में वो क्या है, हैवर्ट की गोली है, जिसको हम होस्ट भी कहते हैं। होस्ट की कंपनी अलग है, हैवर्ट की अलग है।
تو یہ دونوں میں منٹ استعمال ہوتا ہے، پودینہ استعمال ہوتا ہے۔ تو پودینے یہ اس گولی کا استعمال آپ کی ہچکی کو تسکین دینے کا سبب بنے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ 7 پودینہ لیتے ہیں، جیسے مثال کے طور پہ آپ نے ایک ماشا 7 پودینہ لے لیا، 50 گرام آپ لے لیں گلقند، تو جب آپ اس کو 7 پودینے کو ہلکا سا چوٹ سے رگڑائی کریں گے، پانی بن جائے گا، اس کو پھر آپ گلقند میں ملا لیں، اور اس کے اندر آپ روغن بادام بھی ملائیں تھوڑا سا، 1 تولے کے قریب۔ جب آپ یہ کر لیں گے تو پھر سے کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کے جسم کے اندر رطوبات بحال ہونا شروع ہو جائیں گی، حرارت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، اور خشکی کم ہوتی چلی جائے گی۔ تو جس سے آپ کو یہ فائدہ پہنچے گا کہ آپ کی ہچکی بہت تیزی کے ساتھ ریکور ہو جائے گی، بجائے اس کے کہ آپ وہ سگریٹ کا دھواں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ شاپر میں کر کے اس کے اندر سانس لیں تو تب ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ سب ٹوٹکوں کے علاوہ کچھ نہیں، کیونکہ حقیقت میں ہچکی کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے، انسان کے مسکولر سسٹم کے ساتھ ہے۔ تو اس کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے وہ تمام چیزیں ہمیں روکنا ہوں گی جو جسم کے اندر خون کو تھک کرنے کا سبب بنتی ہیں، اور ایسی چیزوں کا استعمال شروع کرنا پڑے گا جو خون کو پتلا رکھیں اور جگر کو تقویت فراہم کریں اور دل کے دباؤ کو اٹھا دیں، جیسے انجیر ہے، جیسے کھجور ہے، جیسے اخروٹ ہے، جیسے کاجو ہے۔ اس قسم کی چیزوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ہچکی ایک علامت ہے، بیماری نہیں، اور اس کی بنیاد بھی وہی چیز بنتی ہے جو خون کو گاڑھا کرتی ہے۔ اس کو ہم تیزابیت یا ہم ایسیڈیٹی کہتے ہیں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔